हेलो एवरीवन। ऑन 11 दिसंबर 2022 हम लोगों ने एक छोटा सा ट्रिप किया काकोचन वाटरफॉल की ओर। रास्ते में हम लोगों ने कुल्हड़ वाली चाय भी पी ली। बच्चे बहुत खुश थे। एक तो उनके पापा का टाइम मिल रहा था, पर रास्ता देखिए, रास्ते के बीचों बीच पानी। बट विद एक्सपर्ट ड्राइवर्स दिस बिकम्स ईजी। हम लोग जब पहुँचे वहाँ एक पिकनिक स्पॉट था, जहाँ पे हम लोगों ने थोड़ा सा रिफ़्रेशमेंट्स ले लिया। और बच्चे तो पापा का टाइम मिल के वैसे ही खुश। अब माँ हूँ, माँ की ड्यूटी तो करनी पड़ेगी, उनकी पेट पूजा सबसे पहले। वंस दैट वाज डन, वी स्टार्टेड ऑफ आवर जर्नी टू द वाटरफॉल। द ट्रैक वाज डेफिनेटली नॉट इजी एंड इट वाज वेरी वेरी लॉन्ग। लेकिन रास्ते के साइड से जो सीनरीज थे, जो व्यूज़ थे, दैट वाज ब्रेथ टेकिंग। इट वाज सच अ वंडरफुल टाइम वी स्पेंट टुगेदर। तो यस, मेरी ननद का उस दिन एनिवर्सरी था, तो शी चोज टू वेयर मेखला चादर बट मेड श्योर टू वेयर स्नीकर्स। दीज आर सम ऑफ द साइड व्यूज दैट वी गॉट ऑन द ट्रैक। एंड ये रहा हमारा वाटरफॉल। इट वॉज ब्रेथ टेकिंग। जितना भी हम लोग को थकान हुआ था ट्रैक में आने के, एवरीथिंग जस्ट गॉट वैनिश्ड विद इन सेकेंड्स। रिफ्रेशिंग वाटर और उसके जो ड्रॉपलेट्स हम लोग के मुंह पे गिर रहे थे, इट वाज सो नाइस। दिस इज़ अ क्लियर पिक्चर ऑफ द वाटरफॉल। इतना अच्छा लोकेशन और फोटोशूट ना हो ये तो हो ही नहीं सकता। विथ योर पार्टनर इट बिकम्स मोर रोमांटिक। एंड व्हेन वी स्टार्टेड टू गो बैक, दे चूज दिस रास्ता। पानी का रास्ता था, बहुत रिफ्रेशिंग था। एंड शी ऑल्सो चोज टू कुक समथिंग इन द बैम्बूज। दिस इज़ अ क्लियर व्यू ऑफ द वाटरफॉल। आप लोग कभी भी प्लान बनाए काकोचंग वाटरफॉल जाने के लिए तो येस यू कैन डेफिनेटली गो, बट जस्ट मेक श्योर कीजिएगा कि आप लोग के फुटवेयर अच्छे हो, क्योंकि रास्ते दो है बट लंबा है। सो वेन एवर यू विजिट काकोचंग वाटरफॉल, मेक श्योर टू हैव सम स्नैक्स इन योर बैकपैक्स एंड हैव अ वंडरफुल टाइम। इट्स गोइंग टू बी अ वेरी मच मेमोरेबल ट्रिप फॉर यू एंड योर फैमिली। आते वक्त हम लोग को टी गार्डन्स मिले, और टी गार्डन्स में फ़ोटोज़ कौन नहीं उठाता है। लश ग्रीन टी गार्डन्स एवरीवेयर। बच्चे थोड़े से टायर्ड हो गए थे आफ्टर सच अ लॉन्ग ट्रैक, बट ओवरऑल इट वॉज वन ऑफ द मोस्ट मेमोरेबल ट्रिप वी हैव मेड विथ आवर फैमिली।